वालेकुम। आज की छोटी सी व्लॉग बनाएंगे तो मैं आपको दिखाऊंगा तोते और जो कल लिए थे चूहे वो आपको मैं अभी दिखाता हूँ कि वो देखो कैसे मस्ती कर रहे हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो कैसे हैं। और चूल्हे भी दिखाता हूँ मैं आपको, ठीक है। ये रहे, ये नीचे नीचे बैठे हुए थे और इनके साथ ये तोता भी बैठा हुआ था। ये देखो ये आपस में बातें कर रहे हैं।